हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग एंड चैनल। आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। सो गाइस, आज है नवरात्रि, तो आप सभी लोगों को नवरात्रि की शुभकामनाएं। और चलते हैं रामबाग मैया जी के मंदिर। ये देखिए हम आ चुके हैं रामबाग, और ये देखिए रावण हमारा, ये अभी 8 दिन बाद बनना स्टार्ट होगा। हम आ चुके हैं रामबाग मंदिर। ये देखिए हम आ चुके हैं रामबाग, और बहुत अच्छी तैयारियां चालू हैं। रात को ये सब तैयारियां शुरू हो जाएंगी। तो अब चलते हैं अंदर। तो हम आ चुके हैं अंदर और चलते हैं हम मंदिर की साइड। अभी इधर से चलते हैं, फिर उधर से लौट के आ जाएंगे। चलिए चलते हैं अंदर। सुबह सुबह का टाइम है, नवरात्रि है तो थोड़ी बहुत भीड़ हो सकती है। देखते हैं अंदर का सीन मैया के मंदिर में। ये देखिए तो हम आ चुके हैं अंदर की साइड। ये हमारी देवी मैया का मंदिर। ये देखिए सब प्रोग्राम चल रहा है आज का दिन। चलो अब चलते हैं मंदिर के अंदर और करते हैं मैया जी के दर्शन। ये है गाइस हमारी मेन मैया, मंदिर की मेन मैया है हमारी। तो गाइस मैंने आपको 9 मैया जी के दर्शन करा चुका हूँ मैं आज। चलते हैं बाहर की साइड और रात को मिलते हैं अब इसी मंदिर में दोबारा। आप देख सकते हैं आज नवरात्रि है और नवरात्रि का सीन। अब चलते हैं दूसरे मंदिर। यहाँ पर हवन ववन होते हैं गाइस। चले गए दर्शन कर लिए, अब फिर से चलते हैं अब दूसरे मंदिर। और मंदिर चलते हैं, बहुत सारे मंदिर हैं हमारे रामबाग धाम में। चलते हैं हम बालाजी के मंदिर के अंदर। चलेगा तो हम आ चुके हैं बाहर की साइड। अब चलते हैं बाहर की तरफ और मैं आपको दिखाने वाला हूँ राम मूर्ति। तो गाइस आप सभी लोग देख सकते हैं यहाँ पे चल रही हैं तैयारियाँ। यहाँ पे होती है रामलीला जिसकी चल रही हैं तैयारियाँ। और आप देख सकते हैं राम मूर्ति, सामने राम मूर्ति है। ये चलते हैं इसके पास में। ये हमारी राम मूर्ति बन रही है हमारे रामबाग धाम में, चंदौसी में, उत्तर प्रदेश। चंदौसी उत्तर प्रदेश में राम मूर्ति बनती हुई बहुत ही शानदार, और ये बहुत ही जल्द पूरी हो जाएगी। अब चलते हैं बाहर के साइड। हमने मैया जी की भी दर्शन कर लिया, बालाजी के भी दर्शन कर लिए, और मैंने रामबाग भी दिखा दिया आपको। और रामबाग हो चुका है हमारा बहुत ही शानदार। अब चलते हैं बाहर की साइड। देखिए तो हम आ रहे हैं बाहर की साइड, और देख सकते हैं रामबाग में झूले वगैरह सब हैं, और पेंट वेंट हो रहा है, सब तैयारियाँ चल रही हैं। और देख सकते हैं ये हमारा द्वार जगह है जिससे हम बाहर निकलेंगे। और हम आ चुके हैं बाहर के साइड, और उठाते हैं स्कूटी और चलते हैं घर की तरफ। और एक बार मैं आपको रावण दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये है रावण, और हम मंदिर के दर्शन करके आ चुके हैं। अब चलते हैं घर के साइड। तो सो गाइस आज हमने दर्शन कर लिए नवरात्रि वाले दिन मैया जी के। तो इसी बात पे सब लोग लाइक कर देना वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। और चैनल पर बने रहिए, अब ब्लॉग आते रहेंगे ऐसे ही, बस साथ देते रहना, और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चलिए गाइस चलते हैं और मिलते हैं अगले ब्लॉग में। बाय बाय।